हाँ, तो स्टूडेंट आज हम क्या करने वाले हैं, सबसे पहले पॉप साउंड के बारे में एक्सपेरिमेंट करने वाले हैं। अब अपने को क्या करना है, इसमें मैंने लिया ये हाइड्रोक्लोरिक एसिड और इसके बाद मैंने लिया एक टेस्ट ट्यूब और मैंने लिया एक एल्युमिनियम फॉइल। अब एल्युमिनियम फॉइल ली, इसमें मेरे को करना क्या है, एक टेस्ट ट्यूब के अंदर मैंने हल्का सा एसिड गेरा, कौन सा, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, और उसके बाद मैंने इसमें घेरने वाला हूँ एल्युमिनियम फॉइल। अब मैं एल्युमिनियम फॉइल घेर के देखूंगा, लास्ट में देखिएगा अब क्या एक्सपेरिमेंट होगा और पॉप साउंड प्रोड्यूस होगा या नहीं होगा। चलिए देखते हैं एक्सपेरिमेंट करके कि लास्ट में पॉप साउंड प्रोड्यूस होता है या नहीं होता है। पूरी वीडियो को ध्यान से देखिएगा, आपको एक अच्छा कंक्लूजन जरूर मिलेगा। सबसे पहले इसमें थोड़ा सा एल्युमिनियम फॉइल हाइड्रोक्लोरिक एसिड में मिला लिया। अब क्या करते हैं, देखते हैं, क्या पता पॉप साउंड प्रोड्यूस हो या ना हो। तो लास्ट में देखेंगे तो पता लगेगा कि अब पॉप साउंड प्रोड्यूस होता है या नहीं। देखिए ये पूरा मिल्की वाइट हो चुका है और ध्यान से देखिए। अब अपने को देखना है कि क्या एक्सपेरिमेंट कंप्लीट होता है या नहीं। तो अब देखिए ध्यान से, ये देखिए पॉप साउंड।